गाइस यार मेरे को तो घर वालों ने आज घर से ही निकाल दिया। कह रहे भाई तू कुछ कमाता वमाता है नहीं, निकल जा हमारे घर से। अब एक सेकंड, ये भाई क्या हो रखा है इसको? एक सेकंड गाइस, ये क्या होने लग गया भाई एकदम से? बेटा तुमने मेरी जान बचाई, मैं तुम्हारी 3 विशेष पूरी करूंगा। भाई मेरी 3 विशेष? अरे यार भैया मेरी पहली विश ये है कि जो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा ना, उसकी सारी विशेष पूरी हो जाएं। ठीक है, तुम्हारी वीडियो को जो भी लाइक करेगा ना, मैं उसकी सारी विशेष पूरी कर दूंगा। भैया मेरी दूसरी विश ये है कि मुझे एक कार मिल सकती है क्या? चलो मैं ये विश भी तुम्हारी पूरी कर देता हूँ। साहब कार भी आ गई। गाइस यार ये बंदा ना सारी विशेष पूरी कर रहा है। अब ना इससे बहुत खतरनाक विश मांगने वाला हूँ। अरे भैया मेरी तीसरी विश ये है कि मैं उड़ सकता हूँ क्या? चलो ठीक है बेटा, कांग्रेचुलेशन। है कांग्रेचुलेशन बोल के गायब हो गया। यार ये बंदा को, अबे ये क्या हुआ? गाइस यार कितना मजा आ रहा है हवाओं की ऊंचाई